हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आप सबको वेलकम। रूफीना ब्यूटी टिप्स एंड कुकिंग रेसिपी में एक बार फिर आप सबको मेरा सलाम। आज जो मैं टिप्स लेके आई हूँ वो है वेदर चेंज। ठीक है, वेदर चेंज की वजह से सभी लोगों के साथ घर में कोई ना कोई फ़र्द होता है जिसे एलर्जिक प्रॉब्लम होता है, सीने में जकड़न, नज़ला, ज़ुकाम और ज़ुकाम जम जाता है चेस्ट में, तो प्रॉब्लम होती है सांस लेने में। ठीक है, तो ये जो एलर्जिक प्रॉब्लम है ये मेरे साथ भी है, तो मैं भी ये यूज़ करती हूँ। तो मैंने सोचा आज मैं ये टिप्स जो है आप लोग के साथ भी शेयरिंग करूँ, ताकि जो भी है बीमार घर में जो भी है जिनके साथ भी ये प्रॉब्लम है, तो आप ज़रूर बच्चे हों या बड़े हों सभी ये यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ठीक है, आप 3 दिन में देखेंगे कि आपका जो चेस्ट है और चेस्ट की जकड़न जो है, ज़ुकाम है, ये सब बेहतर होगा। इससे खांसी भी सही होगी और इससे गला भी साफ़ होता है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर मुलेठी, और यहाँ पे मैंने लिया है सौंठ, और यहाँ मेरे पास है हनी। ठीक है, और मैंने यहाँ पे छोटी जार ली है। ठीक है, तो ये हनी जो है भर के चम्मच इस जार में डालेंगे, क्योंकि मैं बना के अपने लिए रख रही हूँ, तो मैंने सोचा आपसे शेयरिंग कर लूँ। ठीक है, ये 2 चम्मच जो है इसमें डालेंगे। तीन दिन में ही आपको पता चल जाएगा इसका रिज़ल्ट कि कितना फ़ायदेमंद है। यहाँ मेरे पास जो मुलेठी है वो मैं डालूँगी इतना। ठीक है, आधा चम्मच, 2 चम्मच मैंने शहद लिए हैं, और ये मुलेठी इतना। ठीक है, आधा चाय का चम्मच। और यहाँ मेरे पास जो सौंठ है वो भी मैं इतना ही लूँगी, आधा। इनको करेंगे अच्छे से मिक्स। और जो गोद के बच्चे होते हैं, जो जैसे 1 साल के बच्चे और 9 महीने के बच्चे, इस तरह के बच्चे होते हैं, उनके साथ भी प्रॉब्लम हो तो आप बस उंगली से उनको भी ये इतना सा चटा सकते हैं। ठीक है, और अगर बड़ों के साथ है तो सुबह इतना और शाम को भी इतना ही चम्मच आपको खाना है रात को। ठीक है, रात को यानी कि सोने से पहले आप ये यूज़ करें, खाएं। और ये एक बात भी मैं आपको बता दूं कि इसे खाने से पहले आपने जो भी पानी पीना है या चाय पीनी है, जो कुछ भी खाना पीना है आप खा लें, लेकिन इसे जब आप खा लें तो उसके 15 मिनट तक जो है कुछ नहीं खाना, यानी पीना भी नहीं है और खाना भी नहीं है। ठीक है, बेहतर रिजल्ट के लिए। फिर आप देखें, आप अपनी चेस्ट की जो प्रॉब्लम है, जुकाम है, नज़ला है, ये सब आप देखेंगे किस तरह से दूर होता है 3 दिन के अंदर। ठीक है, मैं ये रेमेडी जो है टिप्स इसलिए शेयरिंग कर रही हूँ आपके साथ क्योंकि मैं खुद भी यूज़ करती हूँ और मुझे भी एलर्जिक हो जाती है। जैसे वेदर चेंज होता है तो मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम है। तो अगर आपको मेरी ये टिप्स पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर, सब्सक्राइब माई चैनल। फिर मिलूंगी आपको एक नई रेसिपी, एक नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।